अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा कि व्हाट्सअप साउंड नोटिफिकेशन प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो सबसे पहले आपने हमारे चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब और वीडियो को मुकम्मल देखना है दोस्तों। चलो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले आपने जाना है व्हाट्सअप पर जाने के बाद दोस्तों आपने करना है थ्री डॉट पर क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने जाना है सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपने क्लिक करना है नोटिफिकेशन पर, और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने थ्री डॉट पर क्लिक करना है और आपने रीसेट नोटिफिकेशन पर रीसेट कर देना है दोस्तों। आपने इसको क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने वापस आ जाना है। वापस आने के बाद दोस्तों आपने जाना है मोबाइल की सेटिंग में। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपने नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करना है दोस्तों। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने मैनेज नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने जाना है व्हाट्सएप पर। यहाँ से आपने व्हाट्सएप पर क्लिक कर देना है दोस्तों। अगर ये आपका बटन अलाउ नहीं है तो आपने इसको अलाउ कर देना है दोस्तों। और आपने जाना है चैट हिस्ट्री बैकअप। इसको भी आपने, अगर आपका ये ऑप्शन अलाउ नहीं, इस पर भी क्लिक कर देना है दोस्तों। आपने इसको भी आपने अलाउ कर देना है दोस्तों। अगर नहीं है आपको, सब आपने इस तरह कर देना है दोस्तों। आप अलाउ करते जाएं तो आपका साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।